खामोश कब्र के पास बैठा था रात भर, अपनी ही जिंदगी का हिसाब करता रहा। हवा आहिस्ता आहिस्ता मिट्टी को छूती रही, और मैं गुजरी हुई यादों को आवाज देता रहा। चांद आसमान पर तन्हा खड़ा था, बालकल मेरी तरह। इसकी रोशनी भी अदास थी, मेरी आंखें भी नम थी। मैंने कब्र की मिट्टी पर हाथ रखा, और दिल से एक आह निकली। कुछ ख्वाब ही ऐसे होते हैं जो मर जाते हैं, मगर इनकी कब्रें दिल के अंदर हमेशा जिंदा रहती है। मेरी मोहब्बत भी ऐसी ही एक कब्र बन चुकी है। एक खामोश कब्र, जहाँ यादें गुफन है, जहाँ वादे सो रहे हैं, जहाँ वो सारे लम्हे आराम कर रहे हैं। जो कभी मेरी जिंदगी थे, मुझे आज भी याद है वो पहला दिन जब मैंने तुझे देखा था, और दिल ने पहली बार दुआ मांगी थी। मुझे क्या खबर थी कि यही दुआ एक दिन दर्द बन जाएगी। पहले पहल मोहब्बत एक खूबसूरत ख्वाब लगती है, फिर वो आदत बन जाती है, और आखिर में जरूरत। और जब जरूरत छन जाए तो इंसान अंदर से टूट जाता है। मैं भी टूट गया था, इतनों के खुद को पहचानना मुश्किल हो गया था। लोग कहते थे कि वक्त हर जख्म भर देता है, मगर कुछ जख्म भर कर भी निशान छोड़ जाते हैं। मेरे दिल पर भी ऐसे ही बेशुमार निशान है। हर निशान एक याद है, हर याद एक कहानी, और हर कहानी तेरी तरफ जाकर खत्म होती है। रात के आखिर पहर जब दुनिया गहरी नींद में होती है, मेरी यादें जाग जाती हैं। वो आकर मेरे पास बैठती है, और पुरानी बातें दोहराती है। तेरी हंसी, तेरी आवाज, तेरी नाराजी, तेरी मोहब्बत, सब कुछ एक फिल्म की तरह आंखों के सामने चलने लगता है। मैं चाहूं भी तो है रोक नहीं सकता, क्योंकि यादों के दरवाजे अंदर से खिलते हैं। मैंने कई बार इन दरवाजों को बंद करने की कोशिश की, मगर हर बार नाकाम रहा। शायद इसलिए कि दिल अब भी तुझे छोड़ना नहीं चाहता। शायद इसलिए कि मोहब्बत अभी मुकम्मल तौर पर मरी नहीं। कब्र खामोश जरूर है, मगर इसके अंदर बहुत शोर है। बालकल मेरे दिल की तरह, बाहर से खामोश, अंदर से बखरा हुआ। मैंने जिंदगी में बहुत कुछ खोया, मगर सबसे ज्यादा खुद को खोया। तेरी जुदाई के बाद मैं वो शख्स नहीं रहा जो कभी ख्वाबों पर यकीन करता था। अब मैं हकीकत में जीता हूँ, बार हकीकत अक्सर तल्ख होती है, मगर इस तलखी में मुझे मजबूत भी बनाया है। मैंने सीख लिया है कि हर ख्वाहिश पूरी नहीं होती, हर मोहब्बत मुकम्मल नहीं होती, और हर कहानी खुशगवार अंजाम तक नहीं पहुंचती।
कुछ कहानियाँ अधूरी रहकर ही अमर हो जाती है। बालकल हमारी तरह आज अगर तू मेरे सामने आ जाए तो शायद मैं मुझसे कोई शिकायत ना करूं। मैं सिर्फ इतना कहूँ शुक्रिया इसलिए नहीं कि तूने मुझे खुशियाँ दे, बल्कि इसलिए कि तूने मुझे मोहब्बत का मतलब सिखाया। तूने मुझे बताया कि सच्चा इश्क सिर्फ हासिल करना नहीं, बल्कि खोकर भी वफा निभाना है। तूने मुझे सिखाया कि दुआ और मोहब्बत का रिश्ता कितना गहरा होता है। और ये भी सिखाया कि पास औकात जुदाई इंसान को वो सबक दी जाती है जो गुर्बत नहीं दे सकती। खामोश कब्र के पास बैठ कर मैंने एक और बात सीखी है, जिंदगी बहुत मुख्तसर है। नफरत के लिए भी शिकवे के लिए भी, इसलिए मैंने तुझे माफ कर दिया है। अगर जगों ने कभी माफी नहीं मांगी, मैंने किस्मत को भी माफ कर दिया है। अगर जब इसने मेरे ख्वाब तोड़ दिए, क्योंकि दिल में नफरत रखना अपने जख्मों को जिंदा रखने के बराबर है। और मैं अथक चुका हूँ, मैं सुकून चाहता हूँ। वो सुकून जो दुआ में मिलता है, वो सुकून जो मुआफी में मिलता है, वो सुकून जो कबूल कर लेने में मिलता है। आज इस खामोश कब्र के पास बैठकर मैंने एक और बात सीखी है। मैंने कब्र की मिट्टी पर हाथ रखा और दिल से एक आह निकली। कुछ ख्वाब भी ऐसे होते हैं जो